ये जो जिंदगी के लम्हात हैं ये एक मुस्तार जिंदगी है, ये पलट के फिर नहीं आएगी। हजरत इमाम इब्न सीरीन फरमाते अगर मुझे ये इख्तियार दिया गया कि ये जन्नत है या ये ले लो या 2 रकअतें पढ़ लो नमाज की, फरमाते 2 रकअतों की फुर्सत लूंगा। लिहाजा आशिकों को जो लज्जत उस मौला को देखे बगैर उसकी मुलाकात के शौक और इंतजार में तड़पने में जो लज्जत है, सजदे में जो लज्जत है, पुकारने में जो लज्जत है, वो लज्जत किसी और शय में नहीं है।